तो ये है मिनी वैक्यूम क्लीनर। इसको आप कार वगैरह कहीं पे भी रख सकते हैं और इसकी सबसे खासियत है ये रिचार्जेबल है, इसके साथ बैटरी भी आ रही है और इसको आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। और इस वैक्यूम क्लीनर में एक फ़ायदा है, आप इसको वैक्यूम क्लीनर इस्तेमाल कर सकते हैं और ब्लोअर की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं इसको अटैचमेंट करके आपको दिखाने वाला हूँ, आप इसकी पावर देखिए। रहने वाले और पावरफुल भी रहता है, आराम से कुछ भी खाना पड़ेगा। हाँ, ये कुछ भी खाना, कुछ भी खाना। इसे इसको आराम से आपको निकाल, सोफा वगैरह पे बहुत सारी ऐसी जगह हाँ कहीं होती भी है रख सकते हो, इसको निकाल के आराम से आप चार्ज भी कर सकते हो।